कुकिंग मास्टर में आपका स्वागत है। आज मैं बता रही हूँ आलू वड़ा। गुजराती में हम इसको बटाका वड़ा भी बोलते हैं। ये बनाने में भी बहुत इजी है, फटाफट बनता है क्योंकि इस समय क्या है, सब लोग घर पे बैठे हैं तो ये बनाने में इतना इजी है कि फटाफट बन जाता है। आपको आलू सबके घर में होते हैं तो आलू में क्या है, हर एक चीज़ फटाफट बन जाती है, इसलिए मैं आपको आज बता रही हूँ आलू वड़ा। ये है बॉईल किए हुए आलू। मैंने 9 आलू लिया हुआ है इसमें बॉईल करके। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं और बड़े भी ले सकते हैं, छोटे भी ले सकते हैं। ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि आपको छोटे लेना है। मैंने छोटे 9 आलू लिए हुए हैं। ये आलू मैंने बॉईल करके रखा हुआ है। ये मैंने बेसन का पेस्ट बनाया हुआ है। चने का आटा होता है बेसन, उसका मैंने पेस्ट बनाया हुआ है। ये पेस्ट मैंने कुछ इस तरह से बनाया हुआ है। ना ये पेस्ट मेरा बहुत गाढ़ा है और ना ही ये बहुत पतला है। इस पेस्ट को आपको मीडियम रखना है। और ये है पोहा। पोहा मतलब पोहा। ये क्या है, जब आप ये आलू को अच्छे से ठीक से क्रश करेंगे तो ये थोड़ा सा ऐसे गीलापन आ जाता है इसमें। तो गीलापन आएगा तो आप इसका जब लुआ बनाएंगे ना तो आपसे लुआ नहीं बनेगा। तो इसमें है ना, ये पोहा जो है इसको आपको आलू में ऐड कर देना है। ये है हींग। ये हींग को है हम उसमें भी डालेंगे। ये खड़ी धनिया लिया हुआ है मैंने। ये अजवाइन लिया हुआ है। ये लाल मिर्च यानी कश्मीरी मिर्च है। ये तिल है और ये मिर्ची ली हुई है मैंने हरी। 3 मिर्ची मैंने छोटे छोटे टुकड़े करके बारीक लिया हुआ है। और ये है हल्दी पाउडर, ये है नमक और ये है कड़ी पत्ता। अगर आपको कड़ी पत्ता नहीं मिल रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ऐसे भी बना सकते हो। और इसमें अगर आपको खड़ी धनिया भी नहीं मिल रहा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर मिलता है तो डाल दो, वो भी बहुत अच्छा है क्योंकि इस समय घर पे सब लोग हैं। अगर कोई चीज़ नहीं मिल रही है ना तो भी आपका आलू वड़ा बहुत टेस्टी बनेगा। अगर ये 2-3 चीज़ें नहीं मिल रही, वैसे अजवाइन है, ये तल है, नमक है, हल्दी मिर्च, ये तो सबके घर होता है। ये बेसन भी सबके घर होता है, आलू भी सबके घर होता है। तो मैं ये नाश्ता आपको बता रही हूँ, इतना टेस्टी है कि आप इसको घर में कैसे भी खा, चाय के साथ खा सकते हो, सॉस के साथ भी खा सकते हो, सूखा भी खा सकते हो। चलो अब हम बनाते हैं आलू का मावा। ये है आलू पोटैटो यानी बटाका। इसको आप इस तरह से किसी भी चीज़ से, आप किसी भी चीज़ के सहारे इसको आप धीरे धीरे करके ऐसे क्रश कर सकते हैं। वे ठीक से इसको पहले आप पूरा फोड़ लें, आप इसको क्रश कर लें। कट जाएगा। अरे भैया चालू है, कट जाएगा, उड़ जाएगा, सब करिए। आप इसको धीरे धीरे ऐसे क्रश कर लें। देखो ठीक से आलू हो गया है अभी हमारा। अब हम इसमें देखो एकदम आलू हमारा अभी अच्छा हो गया है। ये देखो कर लिए 3। अभी हम इस आलू में डाल रहे हैं ये पोहा। बहुत नहीं डालिएगा, आप अपने हिसाब से डालिए कि बहुत एकदम पतला भी नहीं होना चाहिए इसको और एकदम मीडियम अच्छा रहना चाहिए इसको। ये हम इसमें डाल रहे हैं कश्मीरी मिर्च पाउडर। ये रहा, ये हमने इसमें डाली हरी मिर्ची। ये हम इसमें नमक तो अपने स्वाद अनुसार आप डालिए, जिसको जिसको जितना अच्छा लगता है। ये रहा इसमें नमक। ये है कड़ी पत्ता।
कड़ी पत्ता डालने से क्या है, खुशबू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है खाने में। मिलता है आपको तो बहुत बढ़िया है। और ये है हींग, जो कि सभी के घरों में होती है। ये है हल्दी पाउडर। यह है खड़ी धनिया। खड़ी धनिया सभी के घरों में होती है। अगर नहीं भी है आपके पास में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं डालोगे तो। अगर डाल देते हैं आप तो बहुत अच्छा है। ये रही खड़ी धनिया। ये है तल। ये है अजवाइन। इसको जब हम डालते हैं तो इसको थोड़ा हम अपने हाथ में लेके ऐसे ऐसे कर देते हैं, तो इसका क्या है, खुशबू अच्छी आ जाती है और टेस्ट अच्छा बन जाता है। इसको हम ऐसा करके इसमें डाल देंगे। अभी हमने सारे मसाले इसमें ऐड कर दिए। अब हम इसको ठीक से मिला देंगे, एकदम अच्छे से हम इसको मिला देंगे। आप हाथ से भी मिला सकते हैं, स्पून से भी मिला सकते हैं, जैसा आपको बने वैसा आप कर सकते हैं। अब इसको हम एकदम अच्छे से हमको मिलाना है, पूरा का पूरा हमको सारा एक में मिक्स करना है। हम धीरे धीरे स्पून के सहारे इसको मिक्स कर रहे हैं। ये देखो अभी हमारा ये ठीक से मिल गया है। ये हमारा मसाला, ये पोहा, ये आलू, सारे मसाले एक में अच्छे से मिल गए हैं। ये देखो। और ये जो हमारा आलू का मावा है बहुत चिपचिपा भी नहीं है, एकदम अच्छे से मिलके तैयार हो गया है। अब हम इसको ऐसे रख छोड़ेंगे। ये हमारा मावा एकदम अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगा देंगे। अब ऑयल हो गया। अब हम इसके छोटे छोटे लुआ करेंगे ऐसे, एकदम अच्छा सा शेप देंगे गोल, तो हमारा आलू वड़ा एकदम टेस्टी बनेगा। ये रहा देखो, ऐसे लड्डू की तरह हम लोग इसको छोटा छोटा शेप में बनाएंगे। देखो ये सारे हमारे अभी आलू के लिए अच्छे से तैयार हो गए। पूरे मैंने आलू के लिए तैयार कर लिया। अब जो हमने बेसन का पेस्ट बना के रखा हुआ था, अब वो उसको भी हम अच्छे से कंप्लीट करेंगे। तब तक हम गैस ऑन करके कढ़ाई में ऑयल डाल के रख देते हैं, ताकि हमारा तेल तब तक अच्छे से गर्म होगा। हो गया ऑयल। हम गैस को ऑन करते हैं। ये हो गई गैस हमारी।
हमने प्लेट ली हुई है, इसके ऊपर हमने टिश्यू पेपर रखा हुआ है। ये बेसन का हमने जो पेस्ट तैयार किया हुआ था, अब इसे हम नमक डालेंगे। क्यों थोड़ा सा हल्का नमक डालेंगे, क्योंकि हमने ये जो लोहा बनाया इसमें भी नमक है, इसलिए इसमें हम हल्का सा नमक डालेंगे। ये थोड़ा कश्मीरी मिर्च है, लाल कलर वाली, इसमें क्या है कलर अच्छा आ जाएगा इसके लिए। बेसन तो ऐसे येलो होता ही है, लेकिन इसमें थोड़ी हल्दी हम डाल देते हैं और थोड़ी हींग भी इसमें डालेंगे। अब इसको हम एकदम ठीक से पेस्ट को पूरा हिला के बराबर धीरे धीरे धीरे। ये भी हमारा तैयार हो गया, लुए भी, हमारा बेसन का पेस्ट भी अच्छे से तैयार हो गया। हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है, तेल भी हमारा धीरे धीरे गर्म हो रहा है। अब हमारा तेल भी ठीक से गर्म हो गया है। अब ये हम इसमें डाल देंगे बेसन में, ऐसे करके। देखो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तेल हमारा तभी गर्म होता है जबकि कोई भी चीज़ डालें वो फटाफट बन के ऊपर आ जाती है। देखो हमारा तेल गर्म अच्छे से। हम जो हमने बना के रखा हुआ है उनको हम देखो एक तरफ से हमारा ब्राउन हो गया है। हम इसको धीरे से इसके सहारे दूसरी तरफ भी हम लोग पलट दे रहे हैं। ये देखो इस तरफ भी अच्छे से सिक गया है। इसको बहुत आप लाल नहीं होने देना है, नहीं तो फिर वो अच्छा नहीं। पूरी तरह से हमारा अच्छे से पक गया है। अब हम इसको धीरे से ऐसे निकाल। आप अगर इसको ऐसा थोड़ा रखेंगे तो आपका जो ऑयल है ना धीरे से इसमें चला जाएगा कढ़ाई में। ये देखो पूरी तरह से एकदम अच्छी खुशबू भी आ रही है। और ये हमारे तैयार हो गए बटाकर। ये प्लेट है, इसमें मैंने टिश्यू पेपर रखा हुआ है, क्योंकि आप जो भी इसमें ऑयल डालेंगे ये ठीक से इसमें चलेगा।
देती हूँ। एकदम अच्छे से पक गया है, ब्राउन हो गया है। पूरे आलू वड़ा हमने बना लिए, अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम इसी तरह से इनको भी निकाल लेंगे। देखो, ये पूरे आलू बड़े हमने बना के तैयार कर दिए हैं। ये एकदम इतने टेस्टी बने हैं, खाने में आपको बहुत टेस्टी लगेंगे और इजी भी है बनाने में, बहुत अच्छा। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। क्या करना है आपको, पहले बस आलू बाफ के रख लेना है और बेसन तैयार कर लेना है। इसको आप चाय के साथ भी खा सकते हो, टमाटो सॉस के साथ भी खा सकते हो और ऐसे भी खा सकते हो। और बनाने में बहुत ईजी है ये। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप बेल बटन दबाइए और मेरे को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। क्यों? कि जो भी मैं वीडियो डालूँगी आपको पहले मिलेगा।